देखिए, जैसे सर्दी का मौसम है, जब भी हमारे बॉडी में कुछ भी ठंड या गर्म इंटर करती है, एक्सटर्नल हीट या कोल्ड, तो वो आपके वायु यानी एयर के थ्रू आपका जो है इंटर होता है। तो सर्दी के मौसम में जब भी आपको कफ कोल्ड होगा या फीवर होगा, तो ये आपका विंड एक्सटर्नल, एक्सटर्नल मतलब बाहरी विंड कोल्ड का अटैक होगा आपका। तो इसमें विंड कोल्ड का अटैक का ट्रीटमेंट करेंगे। उसके साथ में आपको जो सिम्टम्स है उसके साथ आप लोकल पॉइंट आप ऐड कर सकते हैं। जैसे नाक बंद है तो आपका लोकल पॉइंट यहाँ पर LI20 आता है। तो LI20 आपने लगाया साथ में विंड कोल्ड पॉइंट के साथ, तो इससे नाक आपका खुलता है और आपके जो है कफ कोल्ड को ठीक करता है। इसके साथ में आपका यहाँ पर अंगूठे पे GB23 होता है। ये भी जो है आपको कोल्ड को ठीक करने में आपको हेल्प करता है। फिर उसके बाद आपका LI4 आपका डिजिटल पॉइंट है। ये तो चलिए विंड कोल्ड में आपका कवर हो जाता है ऑलरेडी। तो विंड कोल्ड के साथ साथ सिम्टम्स के अकॉर्डिंग अगर नाक से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, रनिंग नोज है या नाक बंद है, तो आपका LI20 और GB23 आप ऐड कर देते हैं। और अगर गला खराब है तो गले के लिए आपका LU11 आता है, लंग्स का विंड पॉइंट होता है। तो वो विंड पॉइंट आप जो है विंड कोल्ड पॉइंट के साथ आप ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से आप सर्दी के मौसम में ट्रीटमेंट कर सकते हैं, विंड कोल्ड के साथ लोकल पॉइंट प्लस उसके साथ एडिशनल पॉइंट और भी जो होता है। आपका गले में जो है CV के 22 और 23 आता है, ये पॉइंट भी गले के लिए आप ऐड कर सकते हैं। आपने डॉक्टर वाल का पढ़ा हुआ 3rd सेमेस्टर में, तो आपका यहाँ पर LY11 और 12 आता है। LY11 बाहर की तरफ, 12 अंदर की तरफ, यहाँ बोन्स को टच करता हुआ और यहाँ पर अंदर की तरफ, ये आपका गले को ठीक करता है। अगर किसी को साइनसेस है तो LY13-14 ऐड कर सकते हैं आप। अभी ना मेरा लेक्चर चल रहा है, हम आपको 2-2:30 बजे तक करते हैं। ठीक ठीक है, ठीक ठीक, ओके ओके। तो इस तरह से विंड कोल्ड के पॉइंट हो गए आपकी। और 13-14 आपका अगर साइनसेस है, जिनको साइनसेस है उनको विंड कोल्ड का अटैक हुआ, कोल्ड कफ हुआ, तो विंड कोल्ड तो आप लगाएंगे ही लगाएंगे। साथ में आपके गले का प्रॉब्लम है तो LY11-12 लगा देंगे। और नाक से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो LY13-14, 13 इधर हो गया, 14 यहाँ जॉइंट्स के नीचे हो गया अंगूठे पे। इसके बाद आपका जो है 13-14 के बाद आपका LY3, डॉक्टर वाल के अकॉर्डिंग LY3, ये आप इसको ऐड कर लेते हैं आप विंड कोल्ड पॉइंट के साथ में। तो इस तरीके से आप जो है विंड कोल्ड को डायग्नोज करेंगे और सिम्टम्स के अकॉर्डिंग अपने पॉइंट्स को एडिशन करते हैं। या आपके पास जो आगे की किताबें हैं, टाइप 7 में तो दिया ही है विंड कोल्ड या एक्सटर्नल कोल्ड का दिया है। बाकी की जो आगे की बुक है आपके, उसमें आपके डॉक्टर वाल के पॉइंट्स को एडिशन करके ही प्रोटोकॉल बनाया गया है। आपके पास टाइप 7 के बाद जितनी किताबें हैं उनमें जो है आपको TCM प्रोटोकॉल के साथ साथ डॉक्टर वाल के भी पॉइंट्स एडिशन करके या सेपरेट बना करके उसमें दिया हुआ है। तो उसके अकॉर्डिंग आप ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो इसके अलावा जैसे आप गर्मी के सीजन में आपको कफ कोल्ड होता है, तो गर्मी भी जो है बॉडी के अंदर इंटर कर रही है, तो विंड हीट हवा के साथ इंटर कर रही है, तो आपका डायग्नोसिस हुआ एक्सटर्नल विंड हीट अटैक। तो एक्सटर्नल विंड हीट अटैक में आपका जो प्रोटोकॉल आपका दिया हुआ है, टाइप 7 में भी दिया हुआ है, 10 में भी दिया हुआ है, 21 में भी दिया हुआ है। तो वहां से देख करके आपने लगाया, साथ में लोकल पॉइंट। अब हीट का अटैक हुआ है, कहाँ पे हुआ अटैक? लंग्स पे हुआ। तो लंग्स का हीट पॉइंट लेंगे। लंग्स का हीट पॉइंट क्या है? LU10। LU10 आपका लंग्स का हीट पॉइंट है।
तो अपने जो भी विंड को आपने सिंगल पॉइंट LU10 भी लगा सकते हैं। अगर गर्मी के मौसम में कफ कोल्ड होता है तो विंड हीट के साथ जो है आप LU10 या केवल LU10 भी लगा सकते हैं, उससे भी आपको आराम मिल जाता है। इसके अलावा और ऑप्शंस आपके ह्यूमिडिटी के मौसम में, जैसे गर्मियां जब पीक पे होती हैं, जुलाई अगस्त का महीना आपका ह्यूमिडिटी ज़्यादा होता है, तो ह्यूमिड हीट, गर्मी का मौसम चल रहा है, अब उसमें ह्यूमिडिटी आ गई, तो उस मौसम में जो भी आपके कफ कोल्ड या और भी कोई प्रॉब्लम आती है तो ह्यूमिड हीट का अटैक हुआ आपके बॉडी पे। तो एक्सटर्नल ह्यूमिड हीट का ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल आपके ट्रेटाइज 7 में, ट्रेटाइज 10, ट्रेटाइज 21 में आपका दिया हुआ है। तो वहां से आप जो है इनका आप ह्यूमिड हीट का ट्रीटमेंट करेंगे तो उस समय का कफ कोल्ड फीवर आपका ठीक होगा। इसके अलावा आपका ट्रेटाइज 10 में जितने भी रूटीन की प्रॉब्लम है उसमें सब कुछ एक्सप्लेन किया हुआ है आपका। कफ कोल्ड फीवर, डायरिया, लूज मोशन, कॉन्स्टिपेशन, लिवर डिजीज, जितने ऑर्गन्स के अलग अलग सिम्टम से रिलेटेड ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल आपका ट्रेटाइज 10 में दिया हुआ है। तो ट्रेटाइज 10 को आप फॉलो करिए प्रॉपर, उसमें ऑलमोस्ट आपके जरूरत की सारी चीजें मिल जाती है। इसके अलावा आपका ट्रेटाइज 22 है जिसमें सभी तरह की पेन एंड ऐक पे ट्रीटमेंट दिया गया है। तो उसमें आप जो है उस बुक से आप जो है किसी भी तरह के पेन का ट्रीटमेंट, चाहे बॉडी के किसी भी पार्ट पे पेन होता है, उससे आपका कवर हो जाता है। तो